इंशाल्लाह। What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be. वेलकम गाइस, मैं हूँ राना प्रिंस और मेरे साथ आप देख रहे हैं पाक COC लवर। आज मैं आपके साथ TI 1314 की एक स्ट्रैटेजी शेयर करूँगा जो कि ब्लिज़ार्ड और हमने इस्तेमाल किए हैं पैका ब्लिज़ार्ड। हम इसको थंबनेल में इस्तेमाल करेंगे। पैका ब्लिज़ार्ड आर्मी इस्तेमाल किया और मैं आपका गाइड भी करूँगा कैसे कैसे इस्तेमाल किया, कौन सी ट्रिक्स हैं, कौन से चीज़ें हैं जिससे आप किसी भी TI 1314 को क्लियर कर सकते हो ईजीली। ठीक है, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि यार अगर उन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। इससे जो है अगर आप बेल आइकन को दबा देते हैं तो हमारी जो भी न्यू अपडेट होगी वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो अभी मेरे स्टोरेज भी फुल हो गए हैं और दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो काइंडली यार लाइक भी कर दें। ठीक है, तो चलिए हम चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। तो यार अभी अटैक स्टार्ट करने से पहले हम अपना आर्मी कम्बिनेशन देख लेते हैं। हमने इस्तेमाल किए हैं 4 किए हैं इस्तेमाल बलून और 55 जो कि मैक्स लेवल हो गया है वार्डन का। इसके साथ ही साथ 5 हीलर वो भी मैक्स आउट हैं। 2 इस्तेमाल किए हैं सुपर वाल ब्रेकर और उसके साथ किंग वो भी मैक्स आउट हो गया है। इसके साथ LASSI वो भी इस्तेमाल किए हैं। उसके साथ पेट जो भी है सभी के सभी इस्तेमाल हुए हैं सिवाय इलेक्ट्रो ऑयल की। ठीक है, इसके बाद एक हमने इस्तेमाल की है विच और 4 पैका, एक इस्तेमाल किया है आइस कोलम और 5 इस्तेमाल किए हैं सुपर विजार्ड और क्वीन भी मैक्स आउट है। उसके साथ ही साथ रॉयल चैम्पियन भी मैक्स आउट है। और ये अगर आप देखें LASS या फिर डॉग हंट क्या इसे कहते हैं, ये मैक्स आउट हो गया है, लेवल 10 का हो गया। ठीक है जी, माइटी बैराक जो है वो अभी 6 लेवल का है और इलेक्ट्रो ऑयल 7 की है। और जो है एक इस्तेमाल चीज़ नहीं की वो थी यूनिकॉर्न, शायद हाँ जी यूनिकॉर्न के नेम से था। उसके साथ हमने इस्तेमाल किए हैं 2 विजार्ड, एक इस्तेमाल किया है मिनियन, एक इस्तेमाल की है आर्चर और स्पेल्स हमने इस्तेमाल किए हैं 2 फ्रीज, 1 इस्तेमाल किया है हमने जंप और 3 रेज इस्तेमाल किए हैं। इसके साथ ही डोनेशन में इस्तेमाल किया है 1 रेज, 1 इनविजिबिलिटी। ये TI 13 का है कि अगर आप TI 13 का CC अप करते हो तो आप 3 स्पेल ले सकते हो। ठीक है जी, तो अभी हम अटैक अपना स्टार्ट करते हैं। तो ये बेस है आपके सामने, अगर आप इसको देखो तो यार बहुत ही अजीब किस्म की बेस है। ठीक है जी, एयर के लिए भी अजीब है और जो है ग्राउंड के लिए भी अजीब है, लेकिन ग्राउंड आर्मी से ये शायद बहुत ज़्यादा इजी होने वाली है जो हम साइड आपको बताएंगे। ठीक है, तो अगर आप देखें स्कैटर शॉट एक यहाँ पे पड़ा है, एक पड़ा हुआ है यहाँ पे, दोनों ही अलग अलग साइड पे हैं और ये बहुत ही अलग चीज़ है इसमें। और इसके साथ ही साथ इन्फर्नो जो है वो एक जो है मल्टी टारगेट पे है और एक सिंगल टारगेट पे, और पड़े ये भी अलग अलग हुए हैं। और अगर हम ईगल को देखते हैं तो ईगल सेंटर में है, तो इसका तो कोई इलाज नहीं है। अगर आप जो है अपनी ब्लिम्प पे इस्तेमाल करते हो ईगल पे तो वो ईगल तक जो है वो टोटली नहीं पहुंचनी। ठीक है, क्योंकि रास्ते में ट्रैप्स भी होंगे। अगर हम इस साइड से जाते हैं तो ट्रैप्स भी होंगे और रास्ते में वो पॉप आउट हो जाएगी और हमारा काम नहीं बनेगा। ठीक है, अगर और उसके साथ हम अगर हमने हीलर इस्तेमाल किए हैं, वार्डन वाक करवाते हैं इस साइड से, तो इसका भी ये भी ध्यान रखना होता है कि यार स्कैटर शॉट की नज़र में ना आए आपकी हीलर और आपका जो भी आप वाक करवाते हो। ठीक है, तो ये साइड हमने एक विच इस्तेमाल की थी वो फ़नल के लिए। इस साइड से हमने जो है इस साइड पे आना है फ़नल के लिए। एक विच आपकी काफ़ी है और इसके साथ आप कोई भी हीरो इस्तेमाल कर सकते हो, वो इस साइड को आ जाएगा। ठीक है, अगर सेंटर में चले जाए तो आपका ये लक है। और सुपर वाल ब्रेकर को हमने यहाँ पे एक यहाँ पे डिप्लॉय कर देना है ताकि जो भी है फ़नल हो जाए और हमारी आर्मी जो है बाहर ना जाए, सीधी ही अंदर जाए। ठीक है, ब्लिम्प हमने इस्तेमाल की थी यहाँ पे CC के लिए, CC के पास टाउन हॉल के पास अगर आप देखें तो 2 सिंगल ग्राउंड टारगेट पे है, ये दोनों ही एक्स बोथ। ठीक है, तो हम अभी अपना स्टार्ट करते हैं। हमने इस साइड को चूज़ किया। ठीक है, ये वाली साइड पे यहाँ पे हमारी आर्मी स्टार्ट होगी। 2 बलून छोड़े गए थे पहले ट्रैप्स के लिए। अगर आपकी हीलर
जो भी है वो आपके ना हो। तो यहाँ पे एक गलती हुई कि हमने जो है स्कैटर शॉट के पास ही हीलर को भी छोड़ दिया। और स्कैटर शॉट की ये अच्छी बात एक है कि वो आपकी पीछे भी थोड़ा सा डैमेज दे जाता है। अगर आप मीन ये कि अगर आपकी यहाँ पे कुछ चीज़ें पड़ी हुई हैं तो इसके बैक पे यहाँ पे अगर कोई चीज़ होगी तो उसको भी वो टारगेट कर लेगा, ठीक है जी। तो यहाँ से हमारा वार्डन वॉक स्टार्ट हुआ। तो यहाँ पे फिर कॉस्टली फ्रीज तो करना पड़ेगा क्योंकि हमने जो है अपनी बाकी की आर्मी नहीं मरवानी, ठीक है। इलेक्ट्रोवेल जो था वो यहाँ पे नीचे गिर गया और वार्डन थोड़ा सा आगे हो गया, जिससे हीलर जो है हमारी सेव हो गई थी, ठीक है। तो यहाँ से वार्डन वॉक स्टार्ट हुआ। जैसा कि मैंने आपको बताया था ये साइड बेस्ट है। और यहाँ से आ गया सुपर वॉल ब्रेकर, वॉल को ब्रेक करने के लिए ताकि आर्मी जो है घूमे ना अंदर जाए, ठीक है। एक हमारे पास जंप है वो हमने यहाँ पे इस्तेमाल करना है क्वीन के ऊपर ताकि जो है हमारी आर्मी उस साइड पे जाए। और वार्डन जो है उस साइड पे जा रहा था, इसी वजह से हमने जो है अपना अटैक स्टार्ट कर दिया। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपने एक हीरो और पीछे से विच इस्तेमाल करनी है फनल के लिए, ठीक है। तो वही कुछ हुआ, पीछे से यहाँ से सारी की सारी आपकी आर्मी आ जाएगी, ब्लिज़ार्ड और पैका। तो यहाँ पे जंप स्पेल जो है इस्तेमाल कर दिया गया ताकि आपकी आर्मी अंदर जाए। और ब्लिम्प का वही इस्तेमाल है जो मैंने आपको बताया कि इसने सिर्फ और सिर्फ इसलिए इस्तेमाल की है ताकि TH को ले ले, ठीक है। अभी ये उसके पास जा रही है, ठीक है। ब्लिम्प गई और यहाँ पे पहले रेज डिप्लॉय किया, बाद में अपना पॉप आउट कर दी हमने ब्लिम्प को, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आपकी सारी की सारी आर्मी तो स्कैटर शॉट अगर आप देखें तो फिर भी अभी तक जो है बहुत ज़्यादा डैमेज दे रहा है, लेकिन कोई बात नहीं। यहाँ से पीछे से हमारी रॉयल चैम्पियन आ गई, ठीक है। वो सारा का सारा काम अच्छा हो गया, लेकिन ये है कि बैड लग इसमें ये नहीं था कि हमसे ये क्लियर नहीं हुई। क्लियर होगी क्योंकि पॉइंट्स जो है अच्छे इस्तेमाल किए गए थे, सिवाय वो वार्डन वॉक के। वो सिर्फ और सिर्फ इसका ये हुआ कि हमने जो है उसको उसके पास ही डिप्लॉय कर दिया। हीलर्स को अगर थोड़ा सा पीछे होता तो हीलर की हेल्थ बहुत ज़्यादा बच जानी थी, लेकिन फिर भी बहुत ही अच्छा काम हो गया, ठीक है। तो ये तो यहाँ से अब रॉयल चैम्पियन का काम शुरू हो गया। पीछे से अभी तक हमारी एबिलिटी पड़ी हुई है क्वीन की और कुछ ट्रूप्स भी पड़े हुए हैं, जैसा कि 2 विजार्ड और एक मिनियन एक हमारे पास पड़ा हुआ है हेड हंटर। वो शायद हमने इस्तेमाल करना था यहाँ पे किंग पे, ठीक है। तो आप जो है अपने ब्लिम्प को किसी भी जगह पे इस्तेमाल कर सकते हो जहाँ पे आपको लगे कि ये यहाँ पर बेस्ट है, ठीक है। तो ये तो नहीं पक्का नहीं, ये पक्का नहीं रखना कि यार हमने इसे TH ही तो पॉप आउट करना है, उसे TH को ही बीट करना है। आप किसी भी चीज़ को इस्तेमाल कर सकते हो, किसी भी चीज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, किसी भी चीज़ को बीट करने के लिए उसको इस्तेमाल कर सकते हो। तो यार इजी ट्रिक है, आप इसको इस्तेमाल करें TH 13 14 पे, आपको इंशाल्लाह पसंद आएगी। और यार अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो काइंडली यार अपने दोस्तों में भी शेयर करें और लाइक भी कर दें, ठीक है। तो काफ़ी मेहनत भी होती है और सपोर्ट भी कम है। तो ये थी आज की हमारी वीडियो जो मैंने आपके साथ शेयर करनी थी। मिलते हैं अब एक नई वीडियो के साथ, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।
We'll be right back.